Assalamualaikum everyone. Today we are going to shop a female rabbit that is known as Doi. But जब हम वहाँ पहुँचे तो मैंने यार I was amazed that time कि मैंने इतनी ज़्यादा एज अ zoologist मैं डाइवर्सिटी पढ़ाती थी, लेकिन मैंने मतलब ये अपनी आंखों से इतनी ज़्यादा डाइवर्सिटी खुद पहली बार देखी थी, सच एज स्कारलेट मका, पाइनियस पैरट, इंडियन रिंगनेक पैराकीट, फिशेस लवबर्ड, इक्लेक्टस parrot, quaker and Senegal parrot, sun conure, blue-fronted Amazon, Mears parrot, green cheek conure, kakapo, cocato and Moluccan cocato, cockatiel, New Zealand kaka. I was literally amazed. मैं देखकर बिल्कुल ही amazed हो गई थी और मज़ा आ गया था मुझे इतनी डाइवर्सिटी देखकर। मैंने तो कहा यार सारे खरीद लेते हैं। आज की मिनी व्लॉग के लिए इतना ही काफ़ी है। मज़ीद वीडियोस देखने के लिए स्टे